ताली बज रही आवाज गाँव को मौसम नहीं। परिचर महाराज से लग रही यार कोई रोटी नहीं खाएंगे आप। हाँ जोर से बोलो। और ताली बजाने से बहुत बड़ी फायदा हो। एक तो ताली बजाने से सुस्ती ना आया परिचर महाराज। और दूसरी बात अगर कोई मसो में घरिया मोह की तरफ जाते हो या ना रास्ता में बाल को कल्याण हो जाए और मगा घूम रखा तो ताली बजा बजाए। तैसे ही पाप रूपी चिड़िया जे कंधन पे बैठी जो